हेलो दोस्तों, नमस्कार, प्रणाम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी ठीक होंगे। आज हम बना रहे हैं एक आहूजा 500 वाट आहूजा SSA 500 EM जो एम्पलीफायर है माइक वाला। इसमें क्या प्रॉब्लम है कि आवाज़ नहीं आ रहा है। इसमें लाइट तो बता रहा है ये, लेकिन ये कोई लेवल नहीं है। आपको इसके पार्ट्स दिखाते हैं। ये ड्राइवर बोर्ड है और ये साउंड ट्रांसफार्मर और ये है मेन ट्रांसफार्मर। और इसका डायोड देखिए, इधर डायोड लगा है। तो पार्ट तो सब सही है, चेक करने पर पता चला है कि सब ठीक है, लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है। तो मैंने इसको ध्यान से चेक किया तो हमें मिला कि वॉल्यूम की एक वायर कटी हुई है और जिसके चलते आवाज़ नहीं आ रहा है। इसको आप आसानी से बना सकते हैं। देखिए, यही वॉल्यूम है, मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये वॉल्यूम है, इसमें किसी ने तार जोड़ा है इस वॉल्यूम में। यहाँ पर देखिए, ये बीच वाला जो पॉइंट है ये टूटा हुआ था, जिसके चलते आवाज़ नहीं आ रहा था। मैं इसको डायरेक्ट करके देखा तो आवाज़ आ गया, और तो इसके बाद से मैं जुड़ा हूँ। इसके बाद से चेक करता हूँ कि आवाज़ दे रहा है कि नहीं। आप लोगों को दिखाऊंगा लाइव। तो अभी लाइट वाइट लगा लेते हैं, उसके बाद से दिखाते हैं। देखिए, मैं इधर लाइट लगा चुका हूँ बोर्ड में, और देखते हैं इसको। इस स्विच को ऑन करते हैं। इसमें थोड़ा लीड से लाइट आता है। देखिए, लाइट आ चुका है, इधर भी लाइट आ गया है, और इस माइक वाले को दबाएंगे तो इसमें भी लाइट आएगा। ये माइक है, ये बहुत बढ़िया साउंड करता है। पिन को देखते हैं आ रहा है कि नहीं लाइट। थोड़ा बढ़ाएंगे इसको, ये ऑक्स बटन है, इसको थोड़ा बढ़ाएंगे ऑक्स वॉल्यूम को। देखिए, आवाज़ भी मिल रहा है। यूनिट लगाए हो जाए। ये मेरा एम्पलीफायर बिल्कुल ओके हो चुका है, बस इस वॉल्यूम की प्रॉब्लम थी इसमें। आइए इसके बैक में दिखाते हैं कि क्या क्या है। इधर आप देख सकते हैं, ये पॉइंट है 36 वोल्ट DC पर ऑपरेट करता है मशीन। अगर 36 वोल्ट DC आप देंगे तो ये काम करेगा। और ये है कॉम 70-100 वोल्ट। इस पर हम LMT जोड़ते हैं, लाइन मैचिंग ट्रांसफार्मर के साथ यूनिट को जोड़ के चलाते हैं दूरी में। अच्छा काम करता है। और ये साउंड के लिए है। अगर नज़दीक में हॉर्न बजाना चाहे तो इस पर से बजा सकते हैं, लेकिन दूरी ले जाने पर तार रेजिस्टेंस बना लेता है, आवाज़ कम जाता है। इसके चलते यहाँ हमको जोड़ना पड़ता है। 70 पर जोड़ेंगे या 100 पर। यह है ऑक्स का दिया है, 2 ऑक्स है, ऑक्स 1 और ऑक्स 2। और ये प्री आउट के लिए है, लाइन इन के लिए है। मिक्सर लगा के चलाते हैं इसमें। ये लाइन आउट है और ये प्री आउट है। मशीन अच्छा है, बहुत बढ़िया काम करता है। ये एक तरह से कहा जाए तो थेथर मशीन है आहूजा का। जल्दी प्रॉब्लम नहीं आता है इस मशीन में, बहुत बढ़िया से काम करता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट कर सकते हैं, आपके कमेंट का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी अच्छे होंगे। धन्यवाद।